Hello everyone, this is the next part of this video for the second chapter of geography, that is the physiographic divisions of India. In this video lecture, we will discuss about the major physiographic divisions of India. Okay, so we have mainly total six physiographic divisions. Okay, what are those? The Himalayan mountain chains, the northern plains, the peninsula plateau, the Indian desert, the coastal plains and the islands. Now let's see their location on the map of India. See, starting from north till south, if we go, you can easily find out all these major physiographic divisions of India. So beginning from the north, you can see we have Himalayan mountain chains. In the last class we discussed about the formation of the Himalayan mountain chains, and it lies towards the north, okay, in the Indian subcontinent. It is a three-layered feature, okay. Three-layer folding took place. We will discuss in detail over here what are the names of these three-layer foldings. Okay, next, going on to the next, that is the northern plains. Just to the south of these mountain chains, we have the northern plains, okay, northern plains. So here we have the northern plains. It is also called the Great Plains. The Great Plains. Okay, Great Plains. This northern plains are formed by the depositional work of three important rivers. What are those? Indus, okay, then Ganga and the Brahmaputra. Okay, these three rivers along with their tributaries, they played an important role in the formation of this plain. Sorry. Then third is the Peninsula Plateau. This is the Peninsular Plateau. Okay. This is the Peninsula Plateau region. Why it is called the Peninsula Plateau? It is called peninsula because it is surrounded by sea water from three sides. Okay. Then next is the Indian Desert. Here we have the Indian Desert. The Indian Desert is called the Thar Desert. It mainly lies in Rajasthan and some portion of Gujarat. Okay, then the fifth one is the Coastal Plains. Now this is the Coastal Plain region. Okay, this is the Coastal Plain region. The region between the Peninsula Plateau and the sea coastline. Okay, that region is called the Coastal Region. Coastal regions are very fertile regions. These are the regions where the river form its delta or estuary. Okay, delta or estuaries. So, jitne bhi rivers hain, sabhi apna delta isi region mein form karte hain. Ye bahut fertile region hai. Mainly south mein hai aur yahan pe paddy cultivation bahut adhik matra mein hota hai. Uske baad next hai islands. To hamare paas do major islands hain. Ek hai Arabian Sea mein, dusra hai Bay of Bengal mein. Jo Arabian Sea mein jo island hai, uska naam hai लक्षद्वीप आइलैंड. ओके, और जो बे ऑफ बंगाल में जो आइलैंड है उसका नाम है व्हाट? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड. ओके, रिमेंबर दिस, डोंट गेट कंफ्यूज्ड. ये है हमारा बे ऑफ बंगाल सी. ओके, बे ऑफ बंगाल सी, दिस इज अरेबियन सी. ओके, दिस मच इज क्लियर. नाउ स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट वन, that is in detail, that is the Himalayan mountains. Okay, तो Himalayan mountains के कुछ points मैंने लिखे हैं, इसको jot down कर लेना अपने notebook में, classwork notebook में. First point is that geologically it is a young and structurally fold mountains. So Himalayan mountains are geologically very strong, their formation is a very recent phenomena, and structurally fold mountain, it is a structurally fold mountains, it is formed by the folding process. Okay, folding process between the Eurasian plate and the peninsula plate. So it folded, the crustal plate folded, so it is formed by the folding of the plate. Now the next point is it runs from west to east direction from Indus to Brahmaputra river. Okay, so this mountain chain is actually an arc shape. Okay, you know what is an arc? This is called arc shape. Okay,
arc. So if we look at the map also, you will find that this mountain chain is an arc shape. Okay, it forms an arc shape. So this arc shape mountain chain runs from west to east. It runs from west to east. This is west direction, this is east. From west to east, in the west lies the Indus River. Okay, starting from the Indus River, it runs till the Brahmaputra River. Okay, till Brahmaputra River. So this is its extension. If we see the length and breadth, then the length of this mountain chain is 2400 kilometers. The breadth varies. Actually jo breadth hai wo vary karta hai. कश्मीर रीजन में इसका ब्रेथ बहुत ज़्यादा है. एंड अगर हम धीरे धीरे ईस्ट की तरफ आते हैं तो वहाँ पे इसका विड्थ जो है कम हो जाता है. यहाँ विड्थ ज़्यादा है. विड्थ जैसे जैसे आगे बढ़ता है वैसे विड्थ इसका कम हो जाता है. तो वेस्टर्न मोस्ट एक्सटेंट में जो इसका विड्थ है इट इज़ 400 किलोमीटर्स. एंड एज वी अप्रोच टूवर्ड्स ईस्ट इट्स विड्थ रिड्यूसेस टू 150 किलोमीटर्स. ओके, 150 किलोमीटर्स. नाउ अगर हम देखते हैं लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ द हिमालयाज, मैंने गलती से इंडिया लिख दिया था, कट कर देना इसको. द लॉन्गिट्यूडनल डिविजन ऑफ द हिमालयाज फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ. हमने ईस्ट टू वेस्ट देख लिया. ईस्ट से वेस्ट किस तरह से इसका कितना लेंथ है, कितना ब्रेथ है, वो वेरी करता है. अब अगर लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट, यू नो वॉट इज लॉन्गिट्यूड. अगर हम अर्थ बनाएं तो ये है, दीज आर longitudes. Okay, these are longitudes. So we are talking about the longitude, longitudinal division. अगर north से south देखें तो किस तरह के divisions देखने को मिलते हैं Himalayan region में. Okay, तो longitudinal division अगर north से south हम देखते हैं तो सबसे पहला जो mountain chain है, सबसे first mountain chain है, उसके बाद second, फिर third. तो first one starting from north towards south. ओके, वी आर मूविंग फ्रॉम नॉर्थ टूवर्ड साउथ. तो जो सबसे नॉर्थ में जो है उसको क्या कहते हैं, हिमाद्री. इट इज़ कॉल्ड हिमाद्री. ओके, इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड द ग्रेट हिमालयाज और द इनर हिमालयाज. इसका जो एवरेज हाइट है वो है 6000 मीटर्स. इसका एवरेज हाइट इट इज़ 6000 मीटर्स. इसका एवरेज विड्थ कितना है, इसका एवरेज विड्थ है 25 किलोमीटर्स. थिकनेस विड्थ कितनी है, 25 किलोमीटर्स. ओके, क्लियर दिस मच. उसके बाद नेक्स्ट है जो सेकेंड चेन आता है वो है, उसको कहते हैं हिमाचल हिमालयाज. ओके, हिमाचल हिमालयाज. राइट इट कम्प्लीटली फुल्ली, आई हैव रिटन इन शॉर्ट, हिमाचल हिमालयाज. इसको हम लेसर हिमालयाज भी कहते हैं. इसका एवरेज हाइट कितना है, इट वेरीज फ्रॉम, इट्स एवरेज हाइट वेरीज फ्रॉम 3700 किलोमीटर्स, सॉरी नॉट किलोमीटर्स, इट इज़ मीटर्स. ओके, मीटर्स टू 4500 मीटर्स. ओके, और इसका एवरेज विड्थ कितना है, विड्थ मीन्स थिकनेस. ओके, एवरेज हाइट और ऑल्टीट्यूड, हाइट इज ऑल्सो कॉल्ड ऑल्टीट्यूड, रिमेंबर. एवरेज विड्थ कितना है, 50 किलोमीटर्स. ओके, इससे पहले जो हिमाद्री था उसका एवरेज विड्थ कितना था, 25 किलोमीटर्स. इसका एवरेज विड्थ कितना है, 50 किलोमीटर्स. यानी कि ग्रेटर हिमालयाज के कंपैरिजन में जो मिडिल हिमालयाज है उसका विड्थ ज़्यादा है. ठीक है, एंड थर्ड आता है शिवालिक्स. जो सबसे थर्ड लेयर है, थर्ड लेयर फोल्डिंग, जो कि सबसे बाद में रिसेंट फिनोमेना है, सबसे पहले इसकी फोल्डिंग हुई, उसके बाद इसका फॉर्मेशन हुआ, फिर थर्ड में इसका फॉर्मेशन. तो सबसे रिसेंट और न्यू कौन सा है, शिवालिक्स है. शिवालिक्स को आउटर हिमालयाज भी कहते हैं. इसका हाइट सबसे कम है, ठीक है, एज कम्पेयर टू द फर्स्ट टू. इसका एवरेज हाइट कितना है, 900 टू 1100 मीटर्स. और एवरेज विड्थ कितना है, एवरेज इसका विड्थ है कितना, 10 टू 50 किलोमीटर्स. ठीक है, तो इतना ही इसका विड्थ है. क्लियर. नाउ अब अगर हम एग्जांपल्स देखें, एग्जांपल्स ऑफ द पीक्स एंड रेंजेस विच आर फाउंड इन दीज थ्री लेयर्ड फोल्डिंग ऑफ द हिमालयाज. तो सबसे पहला जो ग्रेटर हिमालयाज हम देखते हैं, वहाँ पे सारे टॉल पीक्स, जितने भी टॉल पीक्स हैं, धौलाधर रेंज, फिर आपका कंचनजंगा, मकालू, धौलागिरी, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा, ओके, ऑल दीज लाइज इन दिस ग्रेट हिमालयन रेंज. तो पहला जो रेंज है ग्रेट हिमालयन रेंज, यहाँ पे सबसे टॉल पीक्स पाए जाते हैं. ठीक है, इसका हाइट भी बहुत ज़्यादा है, 6100 मीटर्स का हाइट है. तो इसका मैंने एक एग्जांपल दिया है, सिर्फ एक ही एग्जांपल लिखा है, माउंट एवरेस्ट. ओके,
वैसे ही सबका मैंने एक एक एग्जाम्पल दिया है, आप और एग्जाम्पल ऐड कर सकते हो अपने जनरल नॉलेज के बेसिस के को इनक्रीज करने के लिए, बढ़ाने के लिए। सेकेंड जो लेसर हिमालयाज है वहाँ पे पीर पंचल रेंज पाए है अवेलेबल, मतलब है मौजूद है, धौलाधर रेंज है, महाभारत रेंज है, ये सब कुछ फेमस रेंजेस के नाम मैंने लिखे हैं। फिर तीसरा है आपका आउटर हिमालयाज, यहाँ पे जम्मू हिल्स है वो भी बहुत फेमस है। और इसके साथ साथ जो लेसर हिमालयाज हैं यहाँ पे बहुत सारे हिल स्टेशंस भी हैं, ठीक है, जैसे कि कांगरा वैली, कुल्लू वैली, कश्मीर वैली, ये सब हिल स्टेशंस जो है बहुत फेमस है, टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, लोग जाते हैं घूमने के लिए, आप भी कभी फ्यूचर में जाइएगा। और वैसे ही जो आउटर हिमालयाज है यहाँ पे क्या है, यहाँ का स्पेशलिटी है कि यहाँ पे डुन्स का फॉर्मेशन देखने को मिलता है, ठीक है, डुन्स, जैसे कि देहरादून, देहरादून, ठीक है, फिर आपका है कोटली दून, पाटली दून, ओके, ऑल दीज डुन्स, इट इज़ अ काइंड ऑफ फिजिकल फीचर विच इज़ सीन इन द आउटर हिमालयन और द शिवालिक रेंज, ओके। लेसर हिमालयस में बहुत सारे टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, ये कुछ एग्जाम्पल्स मैंने रेंजेस के लिखे हैं, ठीक है। और ग्रेटर हिमालय से माउंट एवरेस्ट एक एग्जाम्पल दिया है, आप और भी ऐड कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे दून एक्सप्लेन किया कि दून्स क्या होते हैं। दून्स आर एक्चुअली द लॉन्गिट्यूडनल वैलीज विच आर फॉर्म्ड बिटवीन द लेसर हिमालयस एंड द शिवालिक। अभी मैंने एक पिक्चर बनाया था आप लोगों के लिए, आपको पता है ना लॉन्गिट्यूड क्या होता है, नॉर्थ टू साउथ लॉन्गिट्यूड्स, ओके, तो उसी से आ रहा है लॉन्गिट्यूडिनल, ओके, लॉन्गिट्यूडनल वैलीज। तो अगर हम नॉर्थ से साउथ जाते हैं तो ये लेसर हिमालयस है और ये शिवालिक्स आउटर हिमालयस है, तो इन दोनों के बीच में जो वैलीज का फॉर्मेशन होता है उसी को कहते हैं दून्स, ओके। और ये वैलीज जो है ओवर टाइम जो स्ट्रीम्स और रिवर्स यहाँ से ओरिजिनेट होती हैं वो सब अपने साथ कुछ सेडिमेंट्स लेकर आती हैं, पेबल्स ग्रेवल्स लेकर आती हैं, वो इस जगह पे डिपॉजिट करती हैं। डिपॉजिट करते करते क्या होता है, ये धीरे धीरे करके ये रीजन्स से भर जाते हैं और फिर बाद में यहाँ पे सेटलमेंट्स ग्रो करने लगते हैं, लोग रहने लगते हैं, घर बनाने लगते हैं, तो सेटलमेंट्स ग्रो करने लगते हैं बाद में, इसी को कहते हैं दून्स, ठीक है। वॉट इज इट इज कॉल्ड दून, सो इट इज़ अ लॉन्गिट्यूडनल वैली, यू नो वैली, दिस इज कॉल्ड वैली, दीज आर माउंटेन्स, इन बिटवीन द माउंटेन चेन्स फॉर्म्स द वैली, दिस इज अ वैली रीजन। सो इन बिटवीन टू द लेसर हिमालयस एंड द आउटर हिमालयस द वैलीज आर कॉल्ड द दून्स, ओके, एंड दीज दून्स विथ टाइम वेरी स्लोली इट इज फिल्ड अप एक्चुअली बाय द सेडिमेंट्स विच इज ब्रॉट बाउट बाय द रिवर्स विच ओरिजिनेट फ्रॉम द लेसर हिमालयस। Now coming on to the next, that is the regional division of the Himalayas from west to east. अभी तक हमने देख लिया north to south division क्या क्या है। North to south division कौन कौन सा है, greater Himalaya, lesser Himalaya, outer Himalaya, ठीक है। अब जो regional division या फिर हम कह सकते हैं east to west division, और west to east division क्या है, तो west to east अगर हम latitudinal division देखें, latitudinal division देखें, नॉट लैटिट्यूडनल एग्जैक्टली हम कह सकते हैं क्योंकि ये एक लाइन में ही ऑलमोस्ट आएगा एक पर्टिकुलर लैटिट्यूड में, तो डोंट टेक इट, डोंट राइट इट, ओके, जस्ट मैंशन द रीजनल डिविजन्स। तो इफ़ वी मूव फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट यू विल ऑल्सो फाइंड वेरिएशंस इन द हिमालयन रीजन, ओके। अब उसके अलग अलग नाम है, क्या नाम है, रीजनली हिमालयाज के जो है अलग अलग नाम है, रीजन टू रीजन वो वेरी करता है। तो वो हिमालयन रीजन्स जो कि इंदस रिवर और सतलुज रिवर के बीचों बीच है, ये तो तीन लेयर डिवीजन है, 1, 2, 3, ओके, तो इन जो हिमालयन रीजन्स इंदस रिवर और सतलुज रिवर की बीचों बीच है उसको हम कहते हैं पंजाब हिमालयस, ओके। वैसे ही सेकंड में जो रिवर जो हिमालयन माउंटेन रेंजेस सतलुज रिवर और काली रिवर, दिस इज़ काली रिवर, ओके, दिस इज़ गंगा, सतलुज रिवर और काली रिवर के बीच है उसको कहते हैं कुमाऊन हिमालयस। व्हाट इट इज़ कॉल्ड, कुमाऊन, KUMAON, कुमाऊन हिमालयस, ओके। थर्ड है, और अगर आप ईस्ट की तरफ जाओगे तो काली रिवर और तीस्ता रिवर, ओके, तीस्ता रिवर वेस्ट बंगाल से होते हुए बाद में ब्रह्मपुत्र से मिल जाती है, ठीक है, ये भी हिमालयन रीजन से ओरिजिनेट करती है, काली रिवर भी हिमालयन रीजन से ही ओरिजिनेट करती है। तो काली रिवर और तिस्ता रिवर के बीच जो हिमालयन रेंजेस है उसको कहते हैं नेपाल हिमालयस, ये मेनली नेपाल ही है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद है तिस्ता रिवर और ब्रह्मपुत्र रिवर, ब्रह्मपुत्र रिवर के बीचों बीच जो
हिमालयन चेन्स है, माउंटेन चेन्स है, उसको कहते हैं आसाम हिमालयस। यहाँ पे मेनली आसाम स्टेट है, ठीक है। तो देखा जा रहा है कि हम ये देख रहे हैं कि जो रीजनल डिवीज़न है, मेनली वो जो रीजन वहाँ पे जो जनजाति, जो स्टेट बसा हुआ है, उसी के नाम से उस हिमालय का नाम है। इवन और अगर डिवीज़न देखेंगे तो पंजाब हिमालय में भी और डिवीज़न्स है, जैसे कि पंजाब हिमालय जो पोर्शन है उसमें से जो पोर्शन कश्मीर में आता है उसको कहते हैं कश्मीर हिमालयस, कुछ पोर्शन जो हिमाचल में आता है उसको कहते हैं गढ़वाल हिमालयस। इस तरह से नाम और भी वेरी करेंगे, लेकिन आपको इतना डेप्थ में नहीं जाना है, जस्ट ब्रॉडर आउटलुक ले लो कि जो हिमालयस इंदस और सतलुज के बीचों बीच है उसको पंजाब हिमालयस कहते हैं, जो सतलुज और काली के बीच है उसको कुमाऊन हिमालयस कहते हैं, जो काली और तीस्ता रिवर के बीचों बीच आते हैं, प्रिवेल करते हैं, उसको नेपाल हिमालयस कहते हैं, और जो तीस्ता और दिहंग, दिहंग एक्चुअली जब ब्रह्मपुत्र रिवर टर्न करती है तो यहाँ पे वो दिहंग रिवर के नाम से जानी जाती है, ठीक है, तो इसीलिए दिहंग नाम दिया गया। अगर आप ब्रह्मपुत्र भी लिखते हो तो कोई समस्या नहीं है, इसको कहते हैं आसाम हिमालयस। अगर आप और ईस्ट में जाते हो, जैसे ही यहाँ पे ये ख़त्म होता है उसके बाद क्या होता है, हिमालय जो है एक साउथवर्ड टर्न लेता है, ठीक है। जैसे ही आप ईस्ट में जाओगे ना, जहाँ पे ये एंड हुआ, जहाँ से रिवर ने यू टर्न लिया, ठीक है, वहीं से हिमालय जो है साउथ की तरफ बढ़ते हैं, साउथ की तरफ हिमालयन माउंटेन्स का एक्सटेंशन है, यहाँ पे भी माउंटेन चेन्स जो है देखने को मिलेंगे आपको। तो ये जो साउथवर्ड एक्सटेंशन में जो हिमालयन माउंटेन चेन्स है इसको कहते हैं पूर्वांचल्स। ओके, इन द फार ईस्ट द हिमालयस बेंड शार्पली साउथ, इट इज़ कॉल्ड पूर्वांचल्स और ईस्टर्न हिल्स। तो इसी हिमालयन माउंटेन्स को यहाँ पे किस नाम से जाना जाता है, पूर्वांचल्स, PURVANCHALS, पूर्वांचल्स और ईस्टर्न हिल्स। ओके, क्लियर दिस मच। नाउ कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट, दैट इज़ द नॉर्दर्न प्लेन्स। ओके, द नॉर्दर्न प्लेन्स ये सेकेंड फिजियोग्राफिक डिविजन है। द नॉर्दर्न प्लेन्स हैव बीन फॉर्म बाय द डिपोजिशन, अब भी जस्ट मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि ये इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ, इट हैज़ बीन फॉर्म बाय द डिपोजिशनल वर्क ऑफ थ्री इंपॉर्टेंट रिवर, दैट इज़ द इंदस, ओके, द इंदस, द गंगा, ओके, एंड द ब्रह्मपुत्र, ओके, एंड देयर ट्रिब्यूटरीज। सो यू कैन सी जस्ट आई हैव रिटन, देन दिस प्लेन, दिस नॉर्दर्न प्लेन्स कवर्स एन एरिया ऑफ 7 लाख स्क्वायर किलोमीटर्स। ओके, इट्स लेंथ, लेंथ, ओके, लंबाई कितनी है, इट्स लेंथ फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, हाउ मच इट इज़, इट इज़ 2400 किलोमीटर्स। इट्स ब्रेड, इट्स थिकनेस, हाउ मच इट्स थिकनेस इज, इट वेरीज फ्रॉम 240 to 320 किलोमीटर। ओके, इट इज़ वेरी डेंसली पॉपुलेटेड रीजन एंड इट इज़ अ वेरी फर्टाइल, इट इज़ कवर्ड विथ फर्टाइल एलुवियल सॉयल, इट इज़ अ लेवल लैंड, ओके, इट इज़ अ लेवल लैंड, इट हैज़ एंड वाई इट इज़ डेंसली पॉपुलेटेड, इट इज़ डेंसली पॉपुलेटेड बिकॉज इट प्रोवाइड्स अ इवन लैंड सर्फेस फॉर द सेटलमेंट ऑफ हाउसेज, फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स, फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, सप्लाई ऑफ सर्विसेज, ओके, एंड एवरी थिंग, इट प्रोवाइड्स फैसिलिटीज फॉर दैट, दैट इज़ नॉट पॉसिबल इन अनइवन टोपोग्राफी। ओके, अनइवन टोपोग्राफी में ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन प्लेन लैंड में ये पॉसिबल है, दैट इज़ वाई। एंड ऑल्सो इट हैज़ वाटर सप्लाई, एडिक्वेट वाटर सप्लाई रीजन, क्योंकि यहाँ पर बहुत रिवर्स फ्लो करती हैं, इतनी सारी रिवर्स हैं, उनकी ट्रिब्यूटरीज हैं अलग अलग, ठीक है, मैंने ट्रिब्यूटरीज बनाई भी हैं, आप देख सकते हो ये यमुना है, ठीक है, ये ट्रिब्यूटरी के कारण ये जो रीजन है बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल रीजन है, एक लेवल लैंड है, यहाँ पे डेल्टा का फॉर्मेशन होता है, दिस डेल्टा इज़ वेरी फेमस, यू ऑल नो इट इज़ कॉल्ड सुंदरबन डेल्टा। नाउ हेयर यू कैन सी दिस इंदस, इट्स ट्रिब्यूटरीज आर जॉइनिंग, देर आर 5 मेजर ट्रिब्यूटरीज ऑफ इंदस, वॉट आर दोज, झेलम, चेनाब, रावी, सतलुज, ब्यास। ओके, द नेक्स्ट, द कमिंग ऑन टू दिस, द नॉर्दर्न प्लेन इज डिवाइडेड इंटू 3 सेक्शंस। नाउ दिस नॉर्दर्न प्लेन्स आर ऑल्सो रीजनली डिवाइडेड, ओके, फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट देर इज अ डिविजन, फर्स्ट इज कॉल्ड द पंजाब हिमालय, नाउ दिस रीजन इज कॉल्ड द पंजाब हिमालय, द रीजन विच इज ड्रेन बाय द इंदस एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज इज कॉल्ड पंजाब हिमालयस, द गंगा हिमालय, सेकेंड इज द
Ganga Himalayas. Okay, the region which is formed by the depositional work of the Ganga River is called Ganga Plain, not Himalayas. I am so sorry. I am saying Himalayas. Actually, it is plains. First is Punjab Plains. Second is Ganga Plain. Okay, and the third one is Brahmaputra Plain. This Brahmaputra Plain is formed by the depositional work of the Brahmaputra River along with its tributaries. Okay, along with its tributaries. Then, according to variations in the relief features, the northern plains are divided into four regions. Okay, according to variations in the what? Relief features. What you know, relief? Relief means the surface, ground reality. How is this ground? How? अगर हम बल्लारी की बात करें तो हम बोलेंगे कि बल्लारी का रिलीफ फीचर कैसा है. इसका मतलब ये है कि बल्लारी का जो ग्राउंड लेवल है, ग्राउंड रियलिटी है, अर्थ सरफेस एरिया जो है वो कैसा है. हमको यहाँ पे ऊबड़ खाबड़ लैंड मिलते हैं या फिर पूरा का पूरा सपाट प्लेन लैंड है. वैसे ही अगर हम ग्राउंड रियलिटी की बात करें नॉर्दर्न प्लेन्स की, तो वो कैसा है. तो हमको नॉर्दर्न प्लेन्स में चार इम्पॉर्टेंट फीचर्स देखने को मिलते हैं, और वो चार इम्पॉर्टेंट फीचर्स चार तरह के अलग अलग रीजन्स का फॉर्मेशन करते हैं. पहला फीचर जो हमको देखने को मिलता है वो है भाबर बेल्ट. तो अगर ये मान लीजिए आपका हिमालयन माउंटेन चेन्स है, और जैसे ही ये एंड होता है, यहाँ पे एक डिप्रेशन जो कि फॉर्म हुआ था, ये पेनिनसुलर प्लेटू है, पेनिनसुलर इंडिया है. ये रीजन धीरे धीरे करके फिल्ड अप हो गया है, ठीक है, डिपोजिशनल वर्क से. किसके डिपोजिशनल वर्क से? जो रिवर्स यहाँ से ओरिजिनेट कर रही थी, ठीक है, उन लोगों ने इस रीजन को फिल अप कर दिया. ये एक बहुत बड़ा डिप्रेशन था, ठीक है, तभी जा करके नॉर्दर्न प्लेन्स का फॉर्मेशन हुआ. तो एकदम बिगनिंग में जहाँ रिवर्स धरती पर पहुँचती है, ज़मीन पर पहुँचती है, रिवर्स स्ट्रीम्स, मैं स्ट्रीम्स की बात कर रही हूँ, ठीक है, जैसे ही स्ट्रीम्स जो है यहाँ पहुँचती है, इस रीजन में क्या करती है, वो डिपॉजिट करती है पेबल्स. ओके, पेबल्स आर बिग साइज पार्टिकल्स, रॉक पार्टिकल्स, ठीक है, अलोंग द फुट हिल्स. दिस इज शिवालिक, शिवालिक का दिस इज द फुट हिल रीजन. ओके, फुट हिल्स, किसी भी माउंटेन्स के ख़त्म होने के बाद जो रीजन आता है उसको कहते हैं फुट हिल रीजन. ओके, तो फुट हिल्स में रिवर्स जो ओरिजिनेट कर रही है माउंटेन चेन से, वो डिपॉजिट करती हैं पेबल्स. ओके, उसी रीजन को कहते हैं भाबर रीजन. ओके, भाबर बेल्ट. और ये भाबर बेल्ट जो है, यहाँ पे एक्चुअली क्या होता है, जैसे ही रिवर्स इस जगह पे उतरती हैं, पहुँचती है, ये ज़मीन में कहीं गायब हो जाती है, ठीक है, डिसअपियर कर जाती हैं ये स्ट्रीम्स. पानी जो है अंदर अंदर फ्लो कर रहा होता है, अंडरग्राउंड में फ्लो कर रहा होता है, ज़मीन पे स्ट्रीम्स नहीं दिखती हैं, सब अंडरग्राउंड फ्लो होता है, ठीक है. और इसका जो थिकनेस है, इस बेल्ट का जो थिकनेस है, ये 8 to 16 किलोमीटर का थिकनेस है, ठीक है. ये पहला फीचर है नॉर्दर्न प्लेन रीजन्स का. सेकेंड फीचर जो हमको देखने को मिलता है वो है तेराई रीजन, तेराई बेल्ट, TERAI, तेराई बेल्ट. यहाँ पे क्या होता है, जो स्ट्रीम्स और रिवर्स होती हैं अगेन रीमर्ज करती है और क्रिएट करती है एक वेट स्वैम्पी एंड मार्शी रीजन. तो जो स्ट्रीम्स डिसअपियर कर गई थी ग्राउंड में, वो वापस से रीमर्ज करती है अर्थ सर्फेस पे, ठीक है, ग्राउंड पे वो दिखना शुरू होती है. तो जहाँ वो ओरिजिन वापस से रीमर्ज करती हैं, वो रीजन जो है बहुत ज़्यादा वेट और स्वैम्पी बन जाता है, ठीक है, दलदल वाला रीजन बन जाता है. वो रीजन को कहते हैं तराई रीजन. क्या कहते हैं? तराई रीजन और तराई बेल्ट, ठीक है. उसके बाद आता है भांगर, ठीक है. भांगर जो है एक्चुअली ओल्ड एलुवियम है, ठीक है, और ये रिवर जो है डिपॉजिट करता है अपने बेड्स पे. तो सपोज एक रिवर फ्लो कर रहा है, ठीक है, दिस इज़ अ रिवर. सपोज दिस रिवर इज डिपॉजिटिंग द सेडिमेंट्स विच इट इज़ ब्रिंगिंग अलॉन्ग विथ इट. ओके, एवरी ईयर इट इज़ ब्रिंगिंग दैट सेडिमेंट, एंड आफ्टर 5 to 6 ईयर दैट सेडिमेंट बिकम्स वेरी ओल्ड. ओके, इट बिकम्स लेसर फर्टाइल, उसका फर्टिलिटी घट जाता है. और हर साल रिवर जो है अपने साथ सेडिमेंट्स लेकर आती है और अपने बेड्स पे डिपॉजिट करती है. तो जो ओल्ड से जो लास्ट ईयर सेडिमेंट्स वो लेकर आई थी, उसने जो बेड पे डिपॉजिट किया था, उसको वो पुश करती है और वो इस साइड आ जाते हैं, ठीक है. फिर नया सेडिमेंट इस पोर्शन में डिपॉजिट होता है, फिर अगेन ये ऐसे करते करते बढ़ता रहता है.
इसका रीजन जो है ऐसे एक्सटेंड होता रहता है, इसको पुश करती है, फिर नया सेडिमेंट्स डिपॉजिट करती है. तो जो सेडिमेंट बहुत पहले, सबसे पहले डिपॉजिट किया गया होगा, वो कहलाता है ओल्ड एलुवियम, ओल्ड एलुवियल सॉयल. ओके, दैट इज कॉल्ड भांगर. और हर साल, एवरी ईयर जो सेडिमेंट्स वो लेकर आकर के अपने बेड पे डिपॉजिट कर रही है, वो उसको कहते हैं खादर. ठीक है, समझ में है भांगर क्या है और खादर क्या है. खादर, भांगर जो है वो ओल्ड एलुवियम है जो कि रिवर जो है बहुत साल पहले डिपॉजिट की थी, ठीक है, और एक फ्लड प्लेन क्रिएट किया था. अब विथ टाइम, विथ पासिंग ईयर जो है वो सॉयल जो है बहुत ही लेस फर्टाइल बन चुका है, ओल्ड एलुवियम है वो. ठीक है, ओल्ड एलुवियल सॉयल है. और खादर जो हर साल सेडिमेंट्स रिवर ला ला करके अपने बेड्स पे डिपॉजिट करती है, वो है न्यूअर एलुवियम, उसको कहते हैं खादर. और खादर में जो है पार्टिकल्स का साइज़ जो होता है वो बिगर होता है, थोड़ा बड़ा रहता है एज़ कम्पेयर टू भांगर. ठीक है, और उसको कहते हैं कंकड़. इसमें कंकड़ का डिपॉजिट्स बहुत ज़्यादा होता है. आपने हिंदी में पढ़ा होगा कंकड़ शब्द, कंकड़ पत्थर. ठीक है, छोटे छोटे कंकड़ होते हैं ना, तो इसमें कंकड़ का जो डिपॉजिशन होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है. और ये बहुत फर्टाइल होती है क्योंकि एकदम न्यू एलुवियम होती है, जो कि सॉयल जो है तुरंत रिवर जो है अपने बेड्स में डिपॉजिट करती है. इसमें खेती बहुत अच्छी होती है, इंटेंसिव कल्टिवेशन प्रैक्टिस किया जाता है और अच्छा खासा यील्ड प्रोड्यूस होता है. ठीक है, लेकिन एज़ कम्पेयर टू खादर, भांगर जो है ओल्ड एलुवियम है, और क्योंकि वो पुराना हो चुका है इसीलिए वो थोड़ा लेस फर्टाइल हो जाता है और उतना उपजाऊ नहीं रहता है एज़ कम्पेयर टू खादर. सो दिस मच विथ टूडेज लेक्चर. होप यू हैव बीन एबल टू अंडरस्टैंड वॉट आई सेड. इफ़ यू हैव एनी डाउट जस्ट आस्क इन द कॉमेंट बॉक्स. थैंक यू.